तो नया दिन और आज एक नया डिवाइस ये हमारे पास आया है Samsung Fold 3। इसका मेन प्रॉब्लम साउंड नहीं आ रहा था, ना ऊपर के स्पीकर्स में ना नीचे के स्पीकर्स में। कस्टमर Samsung सर्विस सेंटर पे गया और उन्होंने को 70,000 का कोटेशन दिया था। हमने इसे पूरा डिसमेंटल करके इसमें फ्लेक्स केबल्स हैं जो हिंजेस के अंदर आते हैं। ऑलमोस्ट वेरी इम्पॉसिबल टू रिमूव एंड रिप्लेस, बट इन अ वे इट इज़ पॉसिबल। तो ये हो गया आपका डिवाइस। कस्टमर के बहुत सारे पैसे बच गए। ही इज़ हैप्पी एंड वी आर हैप्पी।